शिवलिंगी। ये आयुर्वेद में प्राचीन काल से प्रसिद्ध है, विशेष रूप से बांझपन, गर्भधारण की समस्या और महिलाओं के स्वास्थ्य से जुड़ी समस्याओं के लिए। आज हम इस वीडियो में शिवलिंगी वनस्पति की पहचान, फायदे, उपयोग, वैज्ञानिक विश्लेषण और खेती, हर बात पर विस्तार से जानेंगे। तो इस पौधे की पहचान हम देखेंगे, इसको आप कैसे पहचान सकते हैं। तो ये शिवलिंगी, पहले तो ये शिवलिंगी का वैज्ञानिक नाम है ब्रायोनिया लैसिनी